आज हम सीखने जा रहे हैं कि अब तक का सबसे शानदार कागज का हवाई जहाज कैसे बनाया जाता है। चलो शुरू करते हैं। सारी जरूरी चीजें ले लो। एक कागज की शीट, एक पेंसिल, एक रबड़ और कुछ रंगीन मार्कर्स। इनमें से कौन सी चीज हम इस्तेमाल करें ताकि हमारा कागज का हवाई जहाज ज्यादा दूर उड़ सके? एक पत्थर या एक पेपर क्लिप? हाँ, बिल्कुल सही, पेपर क्लिप। इसे हवाई जहाज के आगे की तरफ लगाने से उसका वजन बढ़ता है, जिससे वह ज्यादा दूर तक उड़ पाता है। अरे नहीं, मेरा कागज का हवाई जहाज ज्यादा दूर नहीं उड़ रहा। हम इसे और दूर तक कैसे उड़ा सकते हैं? मुझे समझ आ गया। एक पेपर क्लिप आगे लगाकर थोड़ा वजन बढ़ाया जा सकता है, जिससे हवाई जहाज ज्यादा दूर उड़ता है। कभी-कभी एक छोटा सा बदलाव भी बहुत बड़ा फर्क ला देता है।